सीधे जाओ सीधे। आज हम यहाँ पर एक वीडियो बना रहे हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि मैक्सिमम मिलीमीटर में जो है बारिश हो रहा है और हद से ज़्यादा बारिश हो गया है। दोनों जोड़ा तालाब का जो पैदल लाइन है वो बराबर हो गया। जिस तरीके से हम लोग पर्यावरण के साथ दोहन कर रहे हैं और खिलवाड़ कर रहे हैं उसके नतीजे देखने को मिल रहा है। और हम यहाँ पर दिखा रहे हैं कि तालाब चारों तरफ से कैसे किस तरीके से पानी से भरा पड़ा हुआ है। कभी कभी 100 साल का रिकॉर्ड जब टूटता है तो फ्लोर के फ्लोर बिल्डिंग डूब जाता है। मेन क्या है कि सिर्फ कॉर्नर में सिर्फ पानी जाने का इस वजह से डूब तालाब के ऊपर अंदर जोड़ा तालाब का यह हालत है। पागल है।
कितना टूटा? आ गया। पूरा गाड़ी डूब गया है। नहीं उड़ेगा। आइए। अब सिर्फ एक गलती, सिर्फ एक गलती।